नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका द्वारका एग्रो फार्म के यूट्यूब चैनल पे। और हम यहाँ आपको दिखा रहे हैं इजराइल से आधुनिक बकरी पालन। और आशा करता हूँ कि आपने हमारा भाग 1 एपिसोड 1 इसके पहले देख लिया है। और एपिसोड 1 में हमने आपको दिखाया था कि इस गोट फार्म के अंदर बकरियों को कैसे रखा गया है। अलग अलग सेक्शंस हमने आपको दिखाए थे, जैसे कि बकरी के परिस्थिति के हिसाब से उनको रखा गया था। उसके बाद हमने फीडिंग स्टेशन आपको दिखाया था, जहाँ पे बकरियों को खाना खिलाया जाता है, और मिल्किंग स्टेशन जहाँ पे बकरियों का दूध निकाला जाता है। उसके अलावा भाग 1 के अंदर हमने आपको ये बकरियां जहाँ चरने जाती है वो जगह भी हमने दिखाई थी। उसके अलावा हमने इनका जो मिल्क प्रोसेसिंग यूनिट था वो भी देखा था, और इस फार्म पे जितनी दवाइयाँ थी उसके बारे में भी हमने भाग 1 में बात की थी। तो इस एपिसोड में हम देखेंगे कि ये पूरी व्यवस्था या ये जो पूरा फार्म है ये कैसे काम करता है बकरियों के लिए। कि जैसे अभी आप देख रहे हैं कि एक सेक्शन से बकरियां निकल के फीडिंग स्टेशन की तरफ जा रही है, और इस फीडिंग स्टेशन की जो कैपेसिटी थी वो कुछ 27 या 28 बकरियों की ही है। तो ये सारी जो बकरियां हैं ये इनके बच्चे हैं, और ये बच्चों को दूध पिलाती है। तो ये अभी अपने सेक्शन से निकल के फीडिंग स्टेशन की तरफ जा रही है। और फीडिंग स्टेशन में जो भी फीड इनको दिया गया है या जो फीड इनको दिया जा रहा है वो उनकी परिस्थिति के हिसाब से उनको दिया जा रहा है। तो जो बकरियां बच्चों को दूध पिला रही है उनको सबसे ज़्यादा फीड यहाँ पे दिया जा रहा है। तो अभी आप देख रहे हैं कि बकरियां फीडिंग स्टेशन पे एक तरफ से आना चालू हो गया है, और एक एक बकरी अपनी जगह लेती है, और ऐसे करके सारी बकरियां फीडिंग स्टेशन के अंदर आ जाती है। इनके पैर में जो आप ये टैग देख रहे हो ऑरेंज कलर का या ग्रीन कलर का, तो ये टैग के अंदर दोस्तों एक चिप होती है। और जैसे कि आप एक लाइट नीचे देख रहे हैं मिल्किंग स्टेशन के यहाँ पे जो जल रहा है, उनसे उनको पता चल जाता है कि इस बकरी को कौन सी दवाई चालू है या इसका कौन सा ट्रीटमेंट चालू है, और उस हिसाब से तय किया जाता है कि इस बकरी का आज दूध निकालना है या नहीं निकालना है। और गलती से अगर कोई बकरी स्टेशन पे आ भी गई तो ये जो मिल्किंग स्टेशन की व्यवस्था ऐसी है कि उस वक्त उस जगह का जो मशीन है वो उस बकरी का दूध लेगा ही नहीं। तो अभी जैसे आप देख रहे हैं ये इनको पता चला है कि इस बकरी को कुछ तो बीमारी है और इसका दूध सही नहीं है, तो ये दूध ये टेस्ट करने के लिए निकाल रहे हैं। Milk is not good. Oh, milk is not good. Yes. So you are removing that. Yes. And how you came to know that milk is not good? We look when we milk them. Okay. We look. Now the girl, she puts now the number in the computer. Okay. Tomorrow when we come to milk, it doesn't open the vacuum. Okay. So we don't milk her by mistake. Okay. मशीन के अलावा ये लोग अपने कुछ नोट्स भी यहाँ रखते हैं। जैसे यहाँ पे कुछ बकरियों के नंबर लिखे गए हैं पेपर पे, ताकि इनको पता चले कि कौन से बकरी का दूध टेस्टिंग के लिए निकाला गया है। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं दोस्तों, सारी बकरियाँ फीडिंग स्टेशन पे आ गई है और उनको फीड मिल रहा है। तो दोस्तों पूरे सिस्टम के चलते आप देख रहे हैं कि हर एक बकरी को उस एक जैसा खाना मिल रहा है, एक जैसा दाना मिल रहा है, और किसी भी बकरी को कम या ज़्यादा नहीं मिल रहा है। और यही कारण है कि आप इस बकरियों को भरपेट और एक समान खाना मिलता है और इनकी तबीयत बनी रहती है। दोस्तों जैसे मैंने कहा कि ये सारी बकरियां बच्चों को दूध पिला रही है, तो अभी इनको जो पैलेट्स खिलाया जा रहा है या इनको जो दाना दिया गया है
वो 450 से 500 ग्राम तक एक बकरी को दिया गया है, ताकि इसकी तबीयत बनी रहे और ये बच्चों को दूध पिला सके। दोस्तों, जब तक बकरियां खाना खा रही है, अभी आप देख रहे हैं कि जो मिल्क का जो टैंक है उसकी साफ़ सफाई ये कर रहे हैं। तो दोस्तों, इनका नाम है ज़ाक, और ज़ाक दोस्तों आपको लग रहा है कि इस गोट फार्म पे काम कर रहे हैं, लेकिन ये इस गोट फार्म के मैनेजर है और ये पूरा गोट फार्म ये खुद देखते हैं। और इनकी गोट फार्मिंग के अंदर पूरी पीएचडी हो चुकी है दोस्तों, और 17 साल से ये गोट फार्मिंग के अंदर है, और गोट हस्बेंड्री एंड ग्रेजिंग मैनेजमेंट के अंदर इनकी पूरी पीएचडी डिग्री हो चुकी है। तो काफ़ी पढ़े लिखे इंसान हैं, और पूरा डिटेल में इन्होंने हमें ये इन्फॉर्मेशन, जो भी इन्फॉर्मेशन हमें चाहिए थी, पूरे डिटेल में हमें समझाया। तो दोस्तों, अभी इन्होंने मुझे बताया कि जो बकरियां बच्चों को दूध पिला रही है उनको 540 ग्राम तक दाना दिया जाता है। और अभी आप देख रहे हैं कि ये पूरी बकरियां फीडिंग स्टेशन की तरफ आ रही है, और फीडिंग स्टेशन की जो कैपेसिटी है ये 27 से 28 सीट ही है। तो धीरे धीरे ये सारी बकरियां एक एक करके वापस से फीडिंग स्टेशन के अंदर जाएंगी। तो दोस्तों, जब तक अभी बकरियां खाना खा रही है उधर, तब तक ताक उनके जो बच्चे हैं, जो नए जन्मे हुए बच्चे हैं, उनको टैगिंग करने वाले हैं। और टैगिंग करने के लिए उनके पास आयोडीन है, तो वो आयोडीन लगा के उसके बाद उस बच्चे को टैग लगाने वाले हैं। तो दोस्तों, जो फीमेल है बकरी है, उसको लेफ्ट उसका जो कान है उसके ऊपर टैग लगाया गया है। और जैसे कि आप देख रहे हैं, ये जो बकरी है, इसलिए इसके लेफ्ट कान पे टैग लगाया गया है। और अगर बकरा रहता तो उसके राइट कान पे टैग लगाया जाता है, ताकि दूर से ही आपको समझ में आए कि ये मेल है या फीमेल है। दोस्तों, अभी फीमेल के बाद एक मेल को भी टैगिंग करना है, तो अभी तक मेल को टैग करने वाले हैं। और ये जैसे कि अभी यहाँ आप देख रहे हैं, बहुत सारे बच्चे हैं, उसमें से उस बच्चे को ढूंढ के ये टैग करेंगे। तो ये आयोडीन लगा रहे हैं वो टैग को, और उसके बाद ये टैगिंग किया जाएगा।
दोस्तों जो बच्चों को टैगिंग करना था उनका टैगिंग हो गया है, और अभी ये सेक्शन में जो भी बकरियां थी वो फीडिंग स्टेशन पे खाना खा के वापस आ गई है। और जैसे कि आपने देखा, जब तक ये बकरियां खाना खा रही थी तब तक ताक ने इस सेक्शन में जो भी काम करना था वो काम कर लिया है, और इसके वजह से उनको कोई तकलीफ़ नहीं हुई बच्चों को ढूंढने में या बच्चों को पकड़ के टैगिंग करने में। तो इसी तरह एक एक सेक्शन से बकरियां निकल के ये स्टेशन पे आती है और खाना खाती है, और दूसरे साइड से निकल जाती है। और दोस्तों इसी तरह इस फार्म का काम अभी चलता रहेगा, और अभी वक्त आ गया है कि हमें इनसे विदा लेनी चाहिए। और हम आशा करते हैं कि आपको हमारा ये जो एपिसोड था इजराइल से आधुनिक बकरी पालन पसंद आया है। तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए दोस्तों, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारे बकरी पालन करने वाले भाई है उनके पास पहुंचाइए।